मुझौसी लोग, हम और हमार फ्रेंड जितना भी पापा के परी है सबके गांव आके कंकार बना देबो। बाप रे, अब का होता? तो जल्दी से कपड़ा खोल ले और हमारा पास आके लेट जो। सबसे पहले हम सरसों तेल लगाबो, फिर टांगड़ी फलेबो, उसके बाद धचागा मचागा धचागा मचागा धचागा मचागा पचाक ई कोची होलो? माल झड़ गेलो। के हल्ला कर है रे माधुरी चोपड़ा? बस करने तो भूखी फट जाता। रे मुझौसा ज्यादा जल्दी सीन बन रहा है। अरे मजाक था। मजाक में निहुरा के तोहर मार लेबो। 1 मिनट रुकी, एकर हाथ देख, 3 भाई मुठियाए वाला हो। वो हमार हाथ में बाप के आंट खोज रहे हैं। जर लहवा सब हमर मुठबाज बेटा आ गेलो। मुट्ठी बाज जिंदाबाद, मुट्ठी बाज जिंदाबाद।